that we have been discussing so far. Okay, so Ohm's law, as per Ohm's, I mean, okay, means we want to see Ohm's law in terms of the wave vector of the electron. Now we know that because electron is actually to be treated quantum mechanically, and hence we have to think of electronic wave vector k, and then reciprocal space, and then try to interpret the laws which we have already studied so far in terms of these new concepts. So basically that's what we want to do here. So you know, the momentum of the electron is given by m in I mean that's m into v, and quantum mechanically this is equal to h cross into k. I hope you all are well aware of this fact, so I'm not getting into details of this how it comes, but that's the momentum of electron in terms of the wave vector of the electron. Now suppose we have a material, we have some material. Of course electrons will be found in the material only, that's why we need to talk about the material. Then if we apply some electromagnetic field, now this is a general expression, if there is an electromagnetic field, electric as well as magnetic fields. Now these electric and magnetic fields may be static, that is DC field, they may be dynamic, I mean they may be changing with time, oscillating. So those are called electromagnetic field as such. So in case we have applied electric and magnetic fields on any electron or any charged particle, then force acting on the electron can be written with this very well known equation. Okay, somebody is still trying to join. Okay, fine. Now if we look at this equation, I mean the left part of this equation, then we can write down from this part, I can say, okay, from this part, let us assume that there is no magnetic field, only electric field is there. Then we can integrate actually this equation. This is nothing but h cross dk over dt. This will be in that case minus E into E. Only electric field suppose has been applied, and that too, suppose electric field is static, DC electric field, it is not changing with time. So one can integrate this equation very simply. This will be dk over dt is equal to minus E capital E over h cross. Then you can take dt to the right hand side and then integrate that equation. Suppose time goes from 0 to some values at t, then we can find out the above mentioned equation, this one. It means wave vector at any time t minus wave vector at some initial time will be, the difference of the two will be given by the term sitting on the right hand side. Means that is proportional to electric field, that is proportional to time. And other two factors are just constants, so we can say that is just proportional. Okay, now if the force applied at time t is equal to zero, suppose we switch on the electric field at some time t is equal to zero, in that case what will happen? Electron gas that fills the Fermi sphere centered around k, around say origin in k space. Okay, let me come to this figure first, then I will talk about other terms. So basically if you look at this figure, initially when time is zero, means there is no electric field, then the Fermi surface will be centered around zero, isn't it? That is how the Fermi surface will look in the k space. Now I'm sure you all know what is Fermi sphere, what is Fermi surface, so I don't need to go back again and talk about all these things. So that will be centered around k is equal to zero. Now what happens when we apply electric field on the material? What will be the effect of that on the Fermi surface? So we can see how will the wave vector change. You can see from this equation kt
minus k0 will be equal to minus e into, say, this is electric charge, electron charge on electron, e is the electric field, and t is the time. Means what will happen, that kt, suppose at any time, say, let us pick any particular state. Suppose this, we are picking up this particular state, this one which I just highlighted here. I'm talking of this particular state highlighted here. So at t is equal to zero, this state is here. What will happen to this state after some time, say t? This will be moving towards the right. You can see this t, this equation. If you see this equation, you can find out that this state actually would be found somewhere here. You can check, okay, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. So this will be somewhere like 1, 2, 3, 4, 5, somewhere here. Rather, what you can find out is, I mean, it may be easy to visualize origin or center of the Fermi sphere. So that will be shifted towards right like this. This is just because of this equation. You can see that, you can see that as the time passes, what will happen, kt minus k0 will keep on increasing, isn't it? Means if you talk in terms of say one particular direction, that is how this will be propagating. Let us assume the field has been applied along x direction, so that is how the states will be propagating in the what you call the reciprocal space. Is this clear, or any question from this part? I mean, is it okay? Is it okay? Sir, जैसे time बढ़ेगा, हाँ जी, तो उसके according के अंदर जो change है वो increase होगा. इसका मतलब जो Fermi sphere है उसका जो size है वो भी increase होगा. Fermi sphere का size increase होगा? हाँ जी. एक second. kt minus k0, नहीं, साइज इंक्रीज नहीं होगा. कैसे आपको लगा कि वो चेंज होगा? ये जो डिफरेंस जो है ना, ये जो kt minus k0 है, ये बता रहा है कि कोई स्टेट जो एक पर्टिकुलर टाइम t के ऊपर, कोई स्टेट जो एक पर्टिकुलर से जीरो के ऊपर, सपोज ये ओरिजिन पे ले लेते हैं, यहां पर थी जो स्टेट ओरिजिन पे एट टाइम t इज इक्वल टू जीरो, वो टाइम जैसे जैसे बढ़ेगा वो एक्स एक्सिस में प्रोपगेट करती रहेगी इस तरह से, एज द टाइम विल इंक्रीज. दैट्स व्हाट इट मीन. ये कोई दो वेव वेक्टर्स का डिफरेंस नहीं है, ये सेम वेव वेक्टर सपोज सीन एट टाइम इक्वल टू जीरो एंड द सेम वेव वेक्टर सीन एट टाइम इज इक्वल टू टी. यानी दो वेव वेक्टर्स का डिफरेंस नहीं है. आई मीन दिस इज नॉट डिफरेंस ऑफ एनी टू वेव वेक्टर्स इन द से इसका और इसका, ये नहीं है वो. राइट, यस सर. तो साइज तो उसका नहीं चेंज होगा, पूरा का पूरा फेर्मी स्फीयर ट्रांसलेट होना चाहिए अलोंग द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड. अब किधर को इलेक्ट्रिक फील्ड है उस तरफ को वो प्रोपगेट करना चाहिए. ठीक है, यस सर. सो दैट दिस डेल्टा के जो हम यहां बोले, टाइम की वजह से, मतलब सॉरी, इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करने की वजह से चेंज इन वेव वेक्टर और चेंज इन स्टेट. और ये के क्या है, ये पर्टिकुलर स्टेट को दिखा रहा है, कौन सी स्टेट फील्ड है इलेक्ट्रॉन के द्वारा, क्योंकि फेर्मी स्फीयर की बात कर रहे हैं तो फील्ड स्टेट्स की बात कर रहे हैं हम. ठीक है, सो दिस विल बी गिवन बाय दिस एक्सप्रेशन. अच्छा, अब इसमें बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट देखें, अगर हम विजुअलाइज करें तो देखने को मिलेगा कि भाई इनिशियली इफ यू लुक एट टी इज इक्वल टू जीरो, तो नेट वेलोसिटी अगर आप निकालते, वेलोसिटी सपोज इज रिलेटेड टू, यहां से आप वेलोसिटी एस्टिमेट कर सकते हो, है ना. तो डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स का सम करोगे तो यहां कोई पॉजिटिव में स्टेट है, इधर कोई नेगेटिव में भी तो है कॉरेस्पॉन्डिंग. सिमिलरली एक कोई स्टेट वाई एक्सिस में मान लो यहां पे है पॉजिटिव, एक वहां कॉरेस्पॉन्डिंग स्टेट नेगेटिव भी है. सभी का नेट डिफरेंस निकालोगे तो नेट वेलोसिटी विल टर्न आउट टू बी जीरो. नेट वेलोसिटी विल टर्न आउट टू बी जीरो. बट
और वही हम कहते हैं ग्रुड थ्योरी में भी कि भाई रैंडमली कोलाइड करते रहते हैं इलेक्ट्रॉन्स, तो उनकी कोई भी ड्रिफ्ट वेलोसिटी नेट नहीं होगी। उसको हम इस कॉन्सेप्ट से विजुलाइज कर सकते हैं, मतलब इस कॉन्सेप्ट को उससे रिलेट कर सकते हैं इस तरह से। जैसे ही आपने इलेक्ट्रिक फील्ड लगाई तो अब आप देखिए ये फेर्मी स्फीयर आपका शिफ्ट कर गया, ठीक है, एक तरफ को। तो यू विल फाइंड आउट देयर विल बी मोर टर्म विद पॉजिटिव के देन द टर्म्स विद नेगेटिव के, है ना। तो उससे क्या होगा, देयर विल बी सम नेट वेलोसिटी व्हिच वी कैन कॉल द ड्रिफ्ट वेलोसिटी। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का रोल क्या होता है, या कंडक्शन ऑफ करंट हम इस नए पिक्चर में, नए कॉन्सेप्ट की पिक्चर में कैसे विजुलाइज कर सकते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड हमारे फेर्मी सरफेस को या फेर्मी स्फीयर को थोड़ा सा शिफ्ट करेगी, इस हिसाब से तो वो शिफ्ट करता रहेगा, टाइम बढ़ेगा जैसे जैसे। इफ यू लुक एट दिस इक्वेशन, एज द टाइम विल कीप ऑन इंक्रीजिंग द इलेक्ट्रिक दिस फेर्मी स्फीयर विल कीप ऑन शिफ्टिंग। तो एक टाइम आएगा और फेर्मी स्फीयर जितना शिफ्ट होगा उतना ही ज्यादा क्या होगा, कंडक्टिविटी होनी चाहिए। क्यों? क्योंकि भाई ड्रिफ्ट वेलोसिटी उतनी ज्यादा होगी जितना, इस केस में सिर्फ इतनी ही टर्म कैंसल आउट करेंगी, राइट। यू कैन ट्राई टू सी दिस, सॉरी बहुत ही पुअर सी ड्राइंग बनी, मतलब इस केस में कम स्टेट्स ही शिफ्ट करेंगी, कैंसिल करेंगी पॉजिटिव और नेगेटिव वैल्यूज ऑफ के को। अगर आप देखोगे कुछ इस तरह से आप एक स्फीयर ड्रॉ करोगे तो इतनी सी स्टेट्स कैंसिल करेंगी, दीज ऑल स्टेट्स विल कॉन्ट्रीब्यूट टू द नेट वेलोसिटी, तो वो ज्यादा होगी। ये स्फीयर और ज्यादा शिफ्ट कर जाएगा तो क्या होगा, और ज्यादा वेलोसिटी होगी, और ज्यादा ड्रिफ्ट वेलोसिटी होगी तो क्या होगा, और ज्यादा कंडक्टिविटी होनी चाहिए, बिकॉज दैट इज रिलेटेड टू ड्रिफ्ट वेलोसिटी, करेक्ट। तो इस हिसाब से तो अगर आप टाइम बढ़ाते रहते हो, इफ यू कीप ऑन इंक्रीजिंग टाइम, दिस स्फीयर शुड कीप ऑन प्रोपगेटिंग अलोंग एक्स डायरेक्शन, और कंडक्टिविटी तो बढ़ती रहनी चाहिए। मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड अगर आप लगाते हो तो इनिशियली कंडक्टिविटी कुछ कम होगी, धीरे धीरे टाइम के साथ कंडक्टिविटी चेंज होनी चाहिए, जो कि फिजिकली होता नहीं है, isn't it? That doesn't happen physically. भाई किसी भी मटेरियल की एक स्पेसिफिक वैल्यू ऑफ कंडक्टिविटी होती है ना। सो व्हाट डू यू थिंक, व्हाई दिस मिसकॉन्सेप्शन इज हैपनिंग, क्या ये गड़बड़ क्या कर रहे हैं हम इसमें, जो ये जो इक्वेशन हमने सॉल्व करी, या इस कॉन्सेप्ट में हम क्या मिस करी जा रहे हैं। इसके हिसाब से तो कंडक्टिविटी बढ़ती रहनी चाहिए, राइट, विद टाइम। दैट डजंट हैपन, एनी गेस? सो बेसिकली व्हाट वी आर मिसिंग इज इफेक्ट ऑफ कोलिशंस, दिस टर्म। सो एक्चुअली हम कह रहे हैं कि भाई इलेक्ट्रॉन्स हैं किसी भी मटेरियल में, और वो मूव, जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड लगाई तो वो एक्सेलरेट करेंगे, यहां तक की पिक्चर वही है ना, यहां तक की भी पिक्चर वही है, वो एक्सेलरेट करेंगे। और अगर किसी पार्टिकल के ऊपर फोर्स लगी जा रहा है कॉन्टिन्यूसली, तो वो एक्सेलरेट करता रहेगा, करेक्ट, और एक्सेलरेट करता रहेगा तो उसकी वेलोसिटी बढ़ती रहेगी। सो फार इट्स गुड, बट इन रियल मटीरियल दे कांट एक्सेलरेट इनडेफिनेटली, इनफाइनाइटली नहीं एक्सेलरेट कर सकते। मीन्स इंस्टेड ऑफ टेकिंग एक्चुअली टाइम टी, we need to take tau here, the relaxation time, average relaxation time, कि भाई वो accelerate करेंगे तब तक जब तक कि वो किसी collision को face नहीं करते हैं। Once they suffer a collision, their velocity again goes to zero, और random हो जाती है, तो zero बोल देते हैं effectively हम। तो means if we replace t in this equation with tau, everything works well, and then this is delta k, right? Change in wave vector over the time when electric field has been applied. So current density will be equal to n into q into v, where q is the charge on the particle. So yahan e bhi likh sakte ho, electronic charge, hai na? Into v. So velocity hume kya leni hai? This one, I mean velocity yahan se nikal sakte na? This equation. So velocity or delta v बोल सकते हो आप, change in velocity will be drift velocity बोल दो इसको, this will be h cross delta k over m, so that's what we have done here, और delta k की जगह पे ये value put कर दी है हमने, tau लेके हमने value put कर दी है, ठीक है। So this gives us the current density for the electron as per this new picture.
तो न्यू पिक्चर में कोई गड़बड़ नहीं है, सिर्फ क्या करेगी ये, मतलब इसके इलेक्ट्रिक फील्ड लगाने से क्या होगा, जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड लगाई है उस डायरेक्शन में हमारा फर्मी सरफेस थोड़ा थोड़ा ऐसे करके कुछ हल्का शिफ्ट कर जाएगा, दैट इज प्रोपोर्शनल टू व्हाट इज टाउ एक्चुअली रिलैक्सेशन टाइम, क्योंकि टाउ तो फिक्स वैल्यू होगी ना स्पेसिफिक मटेरियल के लिए, रिलैक्सेशन टाइम क्या होगा, तो उस हिसाब से वो थोड़ा सा शिफ्ट कर जाएगा, दैट्स व्हाट लीड्स टू द कंडक्टिविटी या कंडक्शन ऑफ द करंट, एंड देन करंट डेंसिटी इज इक्वल टू सिग्मा इनटू ई, ओम्स लॉ का ही एक फॉर्म है ये। तो यहां से अगर हम सिग्मा की वैल्यू निकालने की कोशिश करें, अब आप बोलोगे अच्छा ये सब तो हमने पहले भी करा था ड्रूड थ्योरी में भी, ड्रूड थ्योरी में भी किया था, बट दैट वॉज अ डिफरेंट पिक्चर, वहां पे हम क्लासिकल थ्योरी लगा रहे थे, यहाँ क्वांटम मैकेनिकली हम कंडक्टिविटी को देखने की कोशिश कर रहे हैं कि अच्छा वही चीज अब हम क्वांटम मैकेनिकल पिक्चर में शिफ्ट किए हैं, तो वो क्वांटम मैकेनिकली हम कैसे निकाल सकते हैं सेम चीज, हाउ आर द टू कॉन्सेप्ट्स रिलेटेड फिजिकली, दैट्स द मेन थिंग, मैथमेटिक्स पे नहीं जाना यहाँ पे कि अच्छा वैसे निकाला था तो मुझे ये वाला तो पढ़ने की जरूरत नहीं है, ड्रूड वाले से ही निकाल दो, सिग्मा की वैल्यू जो हम निकालते आते थे उसी से ही काम हो जाएगा, नो, हियर वी आर डिस्कसिंग द सेम थिंग इन अ डिफरेंट पर्सपेक्टिव, डिफरेंट पिक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से, कॉन्सेप्चुअली हम अलग कॉन्सेप्ट लगा रहे हैं यहाँ पे, हियर वी आर ट्राइंग टू रिलेट द रेसिप्रोकल स्पेस विद द ओम्स लॉ, कि भाई देखो ओम्स लॉ को हम रेसिप्रोकल स्पेस में या जो ब्रिलियन जोन है या फर्मी स्फीयर जो है, फर्मी सरफेस जो है, उसकी टर्म्स में किस तरह से देख सकते हैं और वहां से हम डिराइव कर सकते हैं सेम चीज। तो सिग्मा अगर हमें पता है तो रेजिस्टिविटी भी हम निकाल सकते हैं, ये ड्रूड थ्योरी वाली रेजिस्टिविटी आई है क्योंकि यहाँ पे हमने कॉन्सेप्ट ड्रूड थ्योरी वाला ही लगाया, कुछ भी नया नहीं किया, रिलैक्सेशन टाइम की बात कर दी और सेम चीज, बट नाउ दिस हैज बीन ऑब्टेन्ड फ्रॉम employing the concepts of Fermi surface or Fermi sphere. Is this clear? इसमें कोई question है किसी का? No sir. Okay. Well, so that's Ohm's law in a new perspective. किटल की किताब में पढ़ना इसको जरूर जाके एक बारी, है ना, खुद ध्यान से पढ़ें. Then you will find out many more new things. Well, so here are the electrical conductivities for many materials. Kittel mein hi ye periodic table diya tha. Electrical conductivities and resistivities di hain 295 Kelvin, matlab room temperature pe, or around room temperature you can say, for many materials. So ohm centimeter, per ohm centimeter, jo bhi corresponding units hain, ohm centimeter resistivity ke honge. Aur पर ओम सेंटीमीटर, क्योंकि एक दूसरे का इनवर्स होते हैं वो, ठीक है, कनेक्टिविटी के होंगे. सो यू कैन गेस हाउ आर दीज टू रिलेटेड, एंड वहां से आप अगर एक्सपेरिमेंटल रेजिस्टिविटीज या एक्सपेरिमेंटल कंडक्टिविटीज को देखते हो तो आप इस इक्वेशन को अगर देखें तो यहां से मतलब एम फिक्स्ड है मास ऑफ द इलेक्ट्रॉन, एन फिक्स्ड है पर्टिकुलर मटेरियल के लिए, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कितनी होगी उस मटेरियल के लिए, और वो एक प्रोग्राम जो मैं आपको बोला था उसमें भी आपको एन इलेक्ट्रॉन कंसंट्रेशन निकालने का आपने वो डाला होगा उसमें, है ना, तो एन उसमें है अपडेटेड, इलेक्ट्रॉनिक चार्ज फिक्स है, मींस व्हाट वी कैन आई मीन एन जो है पर्टिकुलर मटेरियल के लिए अलग होगा मान लिया, तो n निकाल के ये सब मतलब हम कैलकुलेट कर सकते हैं सभी चीजें किसी मटेरियल के लिए फ्रॉम इट्स स्ट्रक्चर. हाँ, व्हाट इज अननोन इज टाउ, तो हम क्या कह सकते हैं कि अच्छा रो अगर हमें पता है, रेजिस्टिविटी अगर हमें पता है किसी पर्टिकुलर टेम्परेचर पे, तो हम टाउ को कैलकुलेट कर सकते हैं रो से, टाउ को रो से कैलकुलेट कर सकते हैं. सो क्या फॉर्मूला आएगा, वही सेम आई मीन एम एन ई स्क्वेयर ओवर रो, यही आ जाएगा ना, रो को उधर ले जाओ टाउ को उधर ले जाओ, सो दैट्स फाइन. सो दैट इज हाउ, ओ सॉरी कुछ गड़बड़ी कर दी मैंने, उल्टा लिख दिया इसको, एन ई स्क्वायर डिनोमिनेटर में आएगा ना, एम ऊपर रहेगा, सो यू कैन रीअरेंज द थिंग्स योरसेल्फ, फाइन. सो ये आपका यहां से टाउ की वैल्यूज आप एस्टिमेट कर सकते हो रूम टेम्परेचर के ऊपर कितनी होनी चाहिए किस मटीरियल के लिए, ये भी आप अपने उसी प्रोग्राम को अपेंड कर देना, और टाउ भी अगर आपसे पूछा है तो टाउ भी निकालने की कोशिश करना, मतलब टाउ भी आपका प्रोग्राम एंटर करके दे दे रिलैक्सेशन टाइम.
तो वो भी आप उसमें अपेंड करके मुझे अपलोडेड रिजल्ट्स अपलोड करोगे। असाइनमेंट मैं जनरेट नहीं किया हूँ भाई, मुझे अभी ध्यान आया, पर अभी मैं जाके कर ही दूंगा पक्का भी आज, ठीक है। इन केस आई डोंट यू डोंट फाइंड इट बाय टुडे इवनिंग, जस्ट सेंड मी अ रिमाइंडर, बट आई विल डू फॉर श्योर, ठीक है। सो अच्छा, एक चीज इंपॉर्टेंट यहाँ पे है कि टाउ जो है, ओके, व्हेन पीपल ट्राई टू लुक एट दिस टाउ मोर क्लोजली, तो लोगों ने देखा कि भाई ये जो रिलैक्सेशन टाइम है ये टेम्परेचर के साथ भी डिफर करता है, ठीक है। और बेसिकली ये किससे रिलेटेड होना चाहिए टाउ, इट शुड बी रिलेटेड टू द स्कैटरिंग मैकेनिज्म्स, है ना, कि स्कैटर करेंगे इलेक्ट्रॉन या कोलाइड करेंगे, मतलब एक दूसरे से स्कैटरिंग होगी, तभी तो हम बोलेंगे कि भाई वो जो है वो कोलाइड कर रहे हैं, और एवरेज कोई कोलिशन टाइम है उनका, ठीक है, रिलैक्सेशन टाइम है, उसके बाद वो कोलाइड करते हैं। तो देर आर टू मेन स्कैटरिंग मैकेनिज्म्स फॉर इलेक्ट्रॉन्स इन ए मटीरियल। जब भी इलेक्ट्रॉन ट्रेवल करते हैं किसी मटीरियल में, उनके स्कैटरिंग के दो मेन मैकेनिज्म्स होते हैं, ठीक है। वन इज दी स्कैटरिंग बिकॉज ऑफ फोनॉन्स, ठीक है, एंड सेकेंड इज दी स्कैटरिंग बिकॉज ऑफ दी इम्प्यूरिटीज इन द मटीरियल, ठीक है। तो ये जो फिगर आप देख रहे हो यहां पे क्या दिखाया गया है कि अच्छा, अगर तो लो टेम्परेचर है मान लिया, ठीक है, तो फोनॉन्स तो नहीं होंगे, दो मैकेनिज्म्स हैं मेनली स्कैटरिंग के, और भी हो सकते हैं नो डाउट, बट अच्छी मेटल्स में, गुड मेटल्स यू कैन से, एंड वेयर इलेक्ट्रॉन कंसेंट्रेशन इज नॉट वेरी हाई, बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स नहीं है मटीरियल में, तो उस केस में इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन की स्कैटरिंग भी हो सकती है, बट अगर इफ द कंसेंट्रेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इज नॉट वेरी हाई, वी कैन से स्कैटरिंग इज मेनली गोइंग टू बी बिकॉज ऑफ टू मेन फैक्टर्स। वन इज इलेक्ट्रॉन फोनोन, क्योंकि एटॉमिक वाइब्रेशंस तो होंगी ही, एंड सेकेंड इज इलेक्ट्रॉन स्कैटरिंग बिकॉज ऑफ इंप्योरिटीज। तो मटीरियल में आइडियल मटीरियल तो ऐसा कुछ होना चाहिए जिसमें कि आइडियल क्रिस्टल की अगर हम बात करें, क्रिस्टल्स की ही बात कर रहे हैं, हम अभी तक पीरियोडिक मटीरियल्स की बात कर रहे हैं। सो आइडियल मटेरियल में एटम्स अपनी रिस्पेक्टिव साइट्स पे बैठे होने चाहिए सभी, एंड इलेक्ट्रॉन्स उसमें ट्रेवल करें तो ओनली एंड ओनली स्कैटरिंग शुड बी बिकॉज ऑफ फोनॉन्स। बट देन आइडियल मटेरियल्स कुछ थियोरेटिकली कॉन्सेप्ट है, रियल मटेरियल्स में चाहे जितना भी प्योर आप देख लीजिए, बहुत रेयर होगा कि उसमें कोई डिफेक्ट ना हो, देर आर चांसेस कि कहीं पे कुछ एटम्स मिसिंग हो सकते हैं, डिफरेंट टाइप के डिफेक्ट्स हो सकते हैं मतलब, ठीक है, या फिर कहीं पे कोई एटम्स दूसरी वाला एटम का हो सकता है, मान लीजिए सोडियम की क्लोराइड की बात कर रहे हैं आप, तो हो सकता है सोडियम की जगह पे कोई दूसरा इम्प्योरिटी एटम बैठा हुआ है, या फिर कुछ कुछ जगहों पे सोडियम जो है एबसेंट है अपनी रिस्पेक्टिव साइट से। सो देर आर डिफरेंट काइंड ऑफ डिफेक्ट्स, डिफेक्ट्स पे अभी हम नहीं बात करेंगे, बट हाँ इम्प्योरिटीज बोल सकते हैं हम एक तरह से, तो इम्प्योरिटीज कुछ भी हो सकती है, तो इम्प्योरिटीज से भी इलेक्ट्रॉन स्कैटर होगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन जब ट्रेवल कर रहा है, मान लीजिए ऐसे हर जगह पे वो एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ एटम्स देख रहा है, एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ पोटेंशियल वो देख रहा है, बट सडनली जैसे ही वो आता है यहाँ पे कहीं पे, देन वट इट सीज इज अ डिफरेंट काइंड ऑफ पोटेंशियल, सो डेफिनेटली इट विल स्कैटर आउट ऑफ दैट पोटेंशियल। इट्स लाइक ए स्पीड ब्रेकर, है ना, कोई गाड़ी जा रही है बहुत हाईवे पे, तो सडनली एक स्पीड ब्रेकर आ जाता है, तो क्या होगा, आपको पता है क्या होगा, गाड़ी में तो सभी ट्रेवल करे ही होंगे। सो दैट्स द थिंग, आई मीन वन मेजर स्कैटरिंग इज बिकॉज ऑफ इम्प्योरिटीज, अदर कंपोनेंट इज बिकॉज ऑफ फोनॉन्स। तो अगर आप लो टेम्परेचर पे देखते हैं, ओके लेट मी शो अप, ओके, तो जो रिलैक्सेशन
Yeah, am I audible there now? Am I Yes, audible? sir. Yes, sir. Okay, okay. The presentation is coming just shortly. I'm sharing it. Where is it? Okay. So, well, we were talking about this, what we call resistivity, scattering mechanisms. So, there is something called Matheson's rule. I don't know how many of you have heard of it. Just a moment, let me fix up the things. Okay. So, basically, relaxation time. The main thing is relaxation time. If we have different kinds of scattering mechanisms, that's the main message here we want to see. That if we have different types of relaxation mechanism, sorry, we have different kinds of scattering mechanisms, then the total relaxation time, overall relaxation time, you can say, is equal to, is given by this relation. Means 1 upon tau is equal to, if say tau L is the relaxation time for scattering of electron due to phonons, L means lattice here, and I here is impurities. So there may be average, different average values for different kind of scattering mechanisms. So uske hisab se agar hum टाउस को लिखते हैं, मतलब ओवरऑल एवरेज रिलैक्सेशन टाइम लिखते हैं फॉर डिफरेंट स्कैटरिंग मैकेनिज्म्स, तो रो जो है, रो विल कम आउट टू बी द रेजिस्टिविटी विल एक्चुअली बी इक्वल टू रेजिस्टिविटी कंपोनेंट बिकॉज ऑफ लैटिस और इलेक्ट्रॉन फोनॉन स्कैटरिंग एंड रेजिस्टिविटी बिकॉज ऑफ स्कैटरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन ड्यू टू इम्प्यूरिटीज इन द मटीरियल. तो ये ये कोई वो नहीं है, उससे इसको कंफ्यूज ना करें आप लोग कि भाई अच्छा रेजिस्टेंसेस इन सीरीज हम बोलते थे ना आर वन प्लस आर टू, कि अच्छा इसको ऐसे देख सकते हैं कि अच्छा जी जो लैटिस है, जो इलेक्ट्रॉन फोनोन मैकेनिज्म है, इलेक्ट्रॉन फोनोन स्कैटरिंग मैकेनिज्म और इम्प्यूरिटीज, दोनों को हम अगर सीरीज में देखने की कोशिश करें तो रेजिस्टिविटी भी ऐसे लिख सकते हैं ना. हाँ ठीक है, लिख सकते हैं, बट माइक्रोस्कोपिकली दोनों इतना सिंपल नहीं है. यहाँ पे इसका मतलब क्या है, मतलब इसका मतलब है कि भाई हाँ वो ठीक है, आप इसको सीरीज रेजिस्टेंसेस की तरह देख सकते हो, बट दिस वन व्हाट वी कॉल द मैथिसंस रूल, इसका टेक्निकली या फिजिकल मीनिंग ये है कि भाई जो इम्प्यूरिटीज की वजह से जो स्कैटरिंग हो रही है उसका कोई डिस्टर्बेंस नहीं होता है जो इलेक्ट्रॉन फोनोन स्कैटरिंग की वजह से जो स्कैटरिंग हो रही है, मतलब इलेक्ट्रॉन का जो फोनोन की वजह से स्कैटरिंग हो रही है. टू आर इंडिपेंडेंट ऑफ ईच अदर, इसलिए तो हम दो रेजिस्टेंसेज अगर सीरीज में जोड़ते हैं आर वन एंड आर टू, तो उन दोनों रेजिस्टेंसेज का जो सम होता है वो होता है नेट सीरीज रेजिस्टेंस का. वो तो वह कब है, जब वो दोनों रेजिस्टेंसेज एक दूसरे को अफेक्ट नहीं कर रही हैं. बहुत फाइन है, ठीक है, बट हाँ इसको हम मैथिसंस रूल बोलते. तो इन जनरल देर आर मल्टीपल स्कैटरिंग मैकेनिज्म्स, देन ओवरऑल जो स्कैटरिंग टाइम है से टाउ वन प्लस वन ओवर टाउ टू प्लस वन ओवर टाउ थ्री, जितने भी प्रकार के स्कैटरिंग मैकेनिज्म्स होंगे उनका सम हम इस तरह से लेके, रेसिप्रोकल्स का सम लेके ओवरऑल स्कैटरिंग टाइम को निकाल सकते हैं. दैट्स इन जनरल व्हाट इज द मैथिसंस रूल. तो कोई आपसे मैथिसंस रूल्स पूछे तो यू शुड बी इन ए पोजिशन टू प्रॉपरली कन्विंस देम व्हाट इज इट एंड व्हाट इज द व्हाट आर द फिजिकल एस्पेक्ट्स ऑफ दिस रूल. Is this clear? इसमें कोई डाउट है, कोई किसी को कंफ्यूजन हो तो पूछे. ये एक्चुअली एक फिगर है जो दिखाता है रिलेटिव रेजिस्टेंस. सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए व्हाट इज रिलेटिव रेजिस्टेंस. तो दिस इज एक्चुअली द रेजिस्टेंस, रिलेटिव रेजिस्टेंस आर से लिख देता हूं मान लीजिए मैं इसको. तो दिस इज रेजिस्टेंस ऑफ द मटीरियल एट पर्टिकुलर टेम्परेचर डिवाइडेड बाई
रेजिस्टेंस ऑफ द सेम मटेरियल टेकन एट 290 केल्विन, एक स्टैंडर्ड वैल्यू ले लेते हैं आप, यू कैन टेक 300 केल्विन, तो रिलेटिव रेजिस्टेंस बोलेंगे उसको, ठीक है। तो रिलेटिव रेजिस्टेंस जो है इस तरह से डिफरेंट मटेरियल, एक ही मटेरियल, ये क्या है, सेम मटेरियल की है, और अब आप बोलोगे सेम मटेरियल की रिलेटिव रेजिस्टेंस दो अलग अलग तरह से कैसे हो सकती है ना। बेसिकली दो, एक ही मटेरियल के दो अलग अलग सैंपल्स हैं, तो दोनों सैंपल्स में अलग अलग कंटेंट ऑफ अलग अलग परसेंटेज ऑफ इंप्योरिटीज हो सकता है। सो दिस इज फॉर पोटेशियम बिलो 20 केल्विन फॉर टू डिफरेंट सैंपल्स। तो इससे हम कह सकते हैं कि देखो भी इंप्योरिटीज का कॉन्ट्रीब्यूशन हम यहां से गेस कर सकते हैं। इफ वी एक्सट्रापोलेट दिस टू लो टेम्परेचर एट इज 0 केल्विन की तक, तो यहां से देख सकते हैं इसमें शायद इंप्योरिटीज कम होंगी और इसमें इंप्योरिटीज ज्यादा होंगी, क्योंकि रेजिडुअल रेजिस्टिविटी भी बोलते हैं इसको, 0 केल्विन पे भी कितनी रेजिस्टिविटी रहनी चाहिए, तो वो आप बोल सकते हो कि कितनी होनी चाहिए, ठीक है। तो द रेशो, जितनी ज्यादा ये रेशो होगी, मतलब अगर हमें प्योरिटी ऑफ ए सैंपल गेस करनी है, तो हम क्या कर सकते हैं, उसकी रेजिस्टिविटी निकालेंगे रूम टेम्परेचर पे या उसके आसपास, और उसको कूल करेंगे और बहुत लो टेम्परेचर पे, समथिंग लाइक लिक्विड हीलियम 4.2 केल्विन तक हम उसकी रेजिस्टिविटी नापेंगे। सो दोनों का जो रेशो होता है उससे हमें आइडिया लग जाएगा, या रिलेटिव रेजिस्टेंस जिसको हम बोलते हैं, उससे हमें आइडिया लग जाएगा कि इस मटेरियल में कितनी इंप्योरिटीज हैं। और मेटल्स की टेस्टिंग के लिए ये बहुत स्टैंडर्ड रूल लोग लगाते रहे हैं कि भाई अच्छा, इंप्योरिटीज अगर हमने चेक करनी है तो ये एक बढ़िया तरीका हो सकता है इंप्योरिटीज या मतलब इंप्योरिटीज का वो हमें आइडिया लगाने का कि कितनी इंप्योरिटी हो सकती है इस पर्टिकुलर मेटल में। ओके, से फॉर एग्जांपल फॉर कॉपर, व्हाट इज दिस, ओके एक सेकंड, इसका मुझे कॉन्टेक्स्ट ढूंढने दो। ओके, कॉपर के लिए हम क्या बात करना चाह रहे थे, हाँ, इट इज पॉसिबल टू ऑब्टेन द क्रिस्टल्स ऑफ कॉपर सो प्योर दैट देयर कंडक्टिविटी एट लिक्विड हीलियम टेम्परेचर से 4 केल्विन इज नियरली 10 रेज टू द पावर 5 टाइम्स देन दैट एट रूम टेम्परेचर। मतलब कॉपर के लिए हम 4 केल्विन पे, इफ यू यू कैन आई मीन प्योरीफाई द कॉपर सैंपल्स टू सच एन एक्सटेंट कि भाई 4 केल्विन पे उनकी जो रेजिस्टिविटी है वो क्या होगी, रफली 10 रेज टू द पावर 5 टाइम्स हायर होगी देन एट रूम टेम्परेचर। बढ़ेगी क्यों, टेम्परेचर घटेगा तो रेजिस्टिविटी बढ़ेगी क्यों, दैट्स द वन अनदर पॉपुलर क्वेश्चन, रेजिस्टिविटी क्यों बढ़ती है टेम्परेचर बढ़ने से। टेम्परेचर जब बढ़ेगा तो एटॉमिक वाइब्रेशंस बढ़ेंगी, तो इलेक्ट्रॉन फोनोन, क्योंकि एटॉमिक वाइब्रेशन मींस फोनॉन्स, सो एज द टेम्परेचर विल इंक्रीज द इलेक्ट्रॉन फोनोन स्कैटरिंग विल इंक्रीज एंड हेंस द रेजिस्टिविटी विल इंक्रीज with increase in temperature. So as you will decrease the temperature, so conductivity will increase. That's what I'm saying. Confuse nahi hona, theek hai? As we decrease the temperature, the conductivity of the samples will increase. That's what it means. To usko leke agar hum ek bahut pure sample of copper lete hain, maan lijiye, to wahan se agar hum relaxation time ki jo value hai wo estimate kare 4 kelvin pe copper ke liye, that turns out to be something like 2 into 10 raised to the power minus 9 seconds at 4 Kelvin. Aur yahan se agar hum mean free path length for the conduction electron for copper guess karne ki koshish kare to wo kya hogi, Fermi velocity into relaxation time, and typical value of Fermi velocity jo hoti hai wo lagbhag is order ki hoti hai copper ke liye, which is something like 1.57 into 10 to the power 8 centimeter per second. ठीक है, ये मैं स्टैंडर्ड नंबर ले लिया, मान लिया अभी के लिए। ये फेर्मी वेलोसिटी हम कैलकुलेट भी तो कर सकते हैं, है ना, पता है ना आपको, फेर्मी एनर्जी आ गई अगर आपके पास तो फेर्मी वेलोसिटी वहां से गैस कर सकते हैं, या फेर्मी वेव वेक्टर आ गया तो फेर्मी वेलोसिटी आप गैस कर सकते हो। कैसे, बिकॉज एच क्रॉस के एफ किसके बराबर होगा, मोमेंटम के बराबर, एम इंटू वी एफ बोल देंगे उसको, so vf will be h cross kf over m, है ना, और m तो आपको फिक्स है, पता है kf हमें, आपको पता है कैसे निकालना होता है kf, kf is proportional to 1/3 raised to the power, ये होता है ना इलेक्ट्रॉन डेंसिटी की 1/3 होता था शायद, if I'm not wrong, तो वहां से आप इसको एस्टिमेट करके निकाल सकते हो फेर्मी वेलोसिटी, और देखना कि कॉपर के लिए ये नंबर लगभग
इतना आएगा, ठीक है। तो इसलिए हम अगर क्या बोलते हैं, मीन फ्री पाथ जिसको हम बोलते हैं, दिस इज कॉल्ड मीन फ्री पाथ फॉर कॉपर, अगर हम 4 केल्विन पे गैस कैलकुलेट करें, सो दिस टर्न्स आउट टू बी समथिंग लाइक 0.3 सेंटीमीटर, एंड इनफैक्ट द मीन फ्री पाथ कैन बी वेरी लार्ज एज समथिंग लाइक 10 सेंटीमीटर फॉर मेनी मटीरियल्स। बहुत प्योर अगर आप प्योरीफाई कर दें आप, तो इट कैन बी एज लार्ज एज 10 सेंटीमीटर। यहां बड़ा इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट सामने आ रहा है कि भाई इसका मतलब यू नो टिपिकल एटॉमिक डिस्टेंसेस कितनी होती हैं किसी भी क्रिस्टल में, एंगस्ट्रॉम के ऑर्डर की होती हैं, है ना, एंगस्ट्रॉम माना ऑफ द ऑर्डर ऑफ 10^-10 मीटर, सेंटीमीटर में बोलें तो 10^-8 सेंटीमीटर इफ आई एम नॉट रॉन्ग, राइट। एंड इफ वी आर गेटिंग ए मीन फ्री पाथ ऑफ समथिंग लाइक 10 सेंटीमीटर, तो आप गेस कर सकते हो कि कितनी लंबी दूरी जो है इलेक्ट्रॉन बिना स्कैटर किए ऑन एन एवरेज ट्रेवल कर सकता है एक क्रिस्टल में, बट कब, एट लो टेम्परेचर्स बोल रहा हूं मैं, लो टेम्परेचर्स। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई अच्छा इस तरह से कितने एटॉमिक प्लेन्स वो पास कर जाता है, 10 सेंटीमीटर, 10^-10 कितने, लगभग इट क्रॉसेस ऑलमोस्ट लाइक 10^-8 सेंटीमीटर टिपिकल इंटरटॉमिक स्पेसिंग है, ऑर्डर्स ऑफ मैग्नीट्यूड वर्कअप कर रहे हैं, है ना, और 10 सेंटीमीटर के आसपास तक का वो इलेक्ट्रॉन का मीन फ्री पाथ है, तो कितने एटॉमिक प्लेन्स वो पास करता होगा, 10^-9 रफली, है ना, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, एटॉमिक प्लेन्स वो क्रॉस कर जाता है बिना स्कैटर किए। दिस इज समथिंग रियली इंटरेस्टिंग कि भाई एटॉमिक, ठीक है एटम्स वाइब्रेट नहीं कर रहे हैं, पर एटम्स के कोर्स तो प्रेजेंट है, इलेक्ट्रॉन इतना ऑलमोस्ट अनडिविएटेड या अनस्कैटर्ड ट्रेवल कर सकता है टू सच ए लार्ज डिस्टेंसेस, दिस इज समथिंग रियली इंटरेस्टिंग। और ये क्यों होता है, दिस इज अ क्वांटम मैकेनिकल कैरेक्टर, है ना, इलेक्ट्रॉन एज ए वेव जो है वो बिना किसी बाधा के ट्रेवल कर सकती है लैटिस में, एज ए पार्टिकल अगर हम इसको देखते तो वो ट्रेवल करना या ये चीज को एक्सप्लेन करना मुश्किल नहीं था, सॉरी ये चीज को एक्सप्लेन करना पॉसिबल नहीं था, क्योंकि इस तरह से मान लीजिए बहुत सारे पार्टिकल्स अरेंज्ड हैं और एक एक पार्टिकल ने क्रॉस करना है इधर से, तो कहीं ना कहीं तो टकरा जाएगा ना किसी ना किसी से, तो इजंट इट 10^8 या 9 पार्टिकल्स को बिना टकराए क्रॉस करना पार्टिकल पिक्चर में पॉसिबल नहीं था, सो दिस इज पॉसिबल विद इन वेव पिक्चर। वेव तो बहुत लंबी दूरी तक ट्रेवल कर सकती है, इजंट इट, बिना स्कैटर किए हुए, सो दैट्स द मेन इंपॉर्टेंट थिंग हियर, ठीक है। अच्छा अब सवाल आता है कि चलो ठीक है वो तो लो टेम्परेचर वाली पिक्चर हो गई, अब जो स्कैटरिंग जो होती है इलेक्ट्रॉन फोटॉन स्कैटरिंग की बात करें थोड़ा सा, उसको थोड़ा समझे तो उसका मैकेनिज्म क्या होता है फिजिकली इसको, या ये जो रेसिप्रोकल स्पेस में हम देख रहे हैं स्कैटरिंग को अभी तक, या कंडक्टिविटी को हम रेसिप्रोकल स्पेस में देखने की कोशिश कर रहे हैं, तो इस पिक्चर में हम स्कैटरिंग कैसे समझ सकते हैं, उनक्लब स्कैटरिंग, हमने उनक्लब स्कैटरिंग वैसे फोनॉन्स के केस में भी पढ़ी थी, आई होप यू रिमेम्बर दिस, थर्मल कंडक्टिविटी की जहां हम बात करने लगे थे वहां उनक्लब स्कैटरिंग की बात करी थी हमने, सेम इलेक्ट्रॉन्स की केस में भी हो सकती है। सपोज ये आपका इलेक्ट्रॉन का वेव वेक्टर है के, ठीक है, एंड दिस स्कैटर्स बिकॉज ऑफ सम फोनोनिक प्रोसेस और आपका नया वेव वेक्टर बन जाता है के डैश, ये आपका फेर्मी स्फीयर है ये जो हम देख रहे हैं, ये जो स्फीयर है, और ये पिक्चर क्या रिप्रेजेंट कर रही है, ये आपकी पीरियोडिक जोन स्कीम है, ये आई होप हमने पढ़ी है तीनों जोन स्कीम्स, है ना, रिड्यूस्ड जोन स्कीम, पीरियोडिक जोन स्कीम, और तीसरी कौन सी थी, चलो बताओ अगर आपको याद है तो, एक्सटेंडेड जोन, हाँ एक्सटेंडेड जोन स्कीम, तो ये पीरियोडिक जोन स्कीम है मान लो, तो अगर ये मेरा ब्रूलियन जोन है, ये वाला पार्ट एक हिस्सा इसकी बात कर रहा हूँ एक, तो एक्चुअली इसके पड़ोस में एक और ब्रूलियन जोन होगा ना, उसमें भी फेर्मी स्फीयर वैसा ही दिखेगा, सो दैट्स व्हाट वी हैव रिप्रेजेंटेड हियर, सो दीज टू आर नियर बाई ब्रूलियन जोन्स, ठीक है।
अब अगर कोई इलेक्ट्रॉन आता है इस तरह से, के वेव वेक्टर है उसका, और कोई फोनोन, मतलब क्या है, एटॉमिक वाइब्रेशन से वो टकराता है। एटॉमिक वाइब्रेशन से टकराने का मतलब क्या है कि कोई इलेक्ट्रॉन आया, उसने एटॉमिक एटम था कोई जो वाइब्रेट कर रहा था अपनी पोजीशन पे, उसके एटॉमिक जो पोटेंशियल है, क्योंकि एटम का भी तो पोटेंशियल होगा ना, कोई 1/r टाइप ही देख लो, है ना, पर वो पोटेंशियल स्टैटिक नहीं है, वाइब्रेट कर रहा है। तो अगर वाइब्रेट कर रहा है तो वो जो पोटेंशियल होगा उससे वो इंटरेक्ट किया, मान लो के उसकी वजह से वो अपनी डायरेक्शन मान लो चेंज कर देता है कुछ इस तरह से, सपोज के डैश। सो दिस इज व्हाट वी हैव रिप्रेजेंटेड। तो इसको मैं यहां लिख सकता हूं के डैश को, वेक्टर्स की तो ये खासियत है ना। तो नेट चेंज इन वेव वेक्टर कितना है, ये है कुछ इस तरह से हम लिख सकते हैं। आई होप आई एम एबल टू कन्वे दिस टू यू, क्लियर है। तो यहाँ पे इसको क्यों बोला है, तो ये जो चेंज इन वेव वेक्टर हुआ, ये अगर आप मोमेंटम कंजर्वेशन लगाएं तो भाई कहीं ना कहीं तो कंजर्व रहनी चाहिए मोमेंटम। दिस मींस एच क्रॉस के डैश शुड बी एच क्रॉस के प्लस एच क्रॉस क्यू, सॉरी एच क्रॉस क्यू, या हम बोल सकते हैं के डैश मस्ट बी के प्लस क्यू, ये जो है वो सेटिस्फाई इसको करना चाहिए, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम है। और ये क्यू अगर कुछ इस तरह से है कि के में बहुत ज्यादा चेंज नहीं हुआ, के और के डैश में बहुत ज्यादा चेंज नहीं हुआ एंगल वाइज, अगर आप देखते हो मतलब स्कैटरिंग जो हुई, इसके बहुत सारे पहलू हैं इसको देखने के तरीके हैं, के में अगर बहुत ज्यादा चेंज नहीं हुआ तो क्यू विल बी स्मॉल, दैट इज व्हाट वी कैन से, ठीक है। तो इन दैट केस ये क्यू भी मेरा फर्स्ट सेमी ब्रिलियंट जोन में, और के डैश भी सेमी ब्रिलियंट जोन में, और डायरेक्शन उनकी लगभग सेम ही रहेगी। अगर इफेक्टिव डायरेक्शन देखोगे ऐसे ऐसे, तो इधर जा रहा था थोड़ा सा ही चेंज हुआ डायरेक्शन में। दिस इज हाउ वी कैन ट्राई टू सी दिस। हम क्लब स्कैटरिंग को ही बात करने की कोशिश कर रहे हैं, पहले 1D केस में करी थी हमने फोनॉन्स के केस में, अब थोड़ा इलेक्ट्रॉन और फोनॉन को मिक्स कर रहे हैं। तो फोनॉन वेव वेक्टर को मैं क्यू से लिखते हैं, कन्वेंशन क्या होती है, क्यू जो होते हैं बाई कन्वेंशन फोनॉन वेव वेक्टर्स हैं, ठीक है, और के जो होते हैं वो इलेक्ट्रॉन वेव वेक्टर होते हैं। तो किताबों में जहां क्यू देखने को मिलेगा, मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम्स दैट रेफर्स टू द फोनॉन वेव वेक्टर। ऑफ क्यू तुम मत बोलना कि चार्ज के लिए भी होता है ना, वेव वेक्टर के लिए जब हम बात कर रहे हैं कंडेंस मैटर फिजिक्स की किताबों में देखोगे, किटल में देखोगे, तो क्यू मींस फोनॉन वेव वेक्टर के लिए होगा। अब कभी कभी क्या संभव हो सकता है कि भाई के जो है वो काफी ज्यादा चेंज हो जाए, मान लो ये जो दूसरी पिक्चर है ये देखिए, ये के है, ये के डैश है, तो के डैश कुछ इस तरह से है, ठीक है। तो इसको अगर हम ऐसे देखते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, देन इफ देर इज अ स्मॉल क्यू, इवन इफ क्यू इज वेरी स्मॉल, सेमी क्यू लिया मान लीजिए मैंने, और इधर को डायरेक्टेड है ये, तो इसका रिजल्टेंट क्या होगा, दिस विल यील्ड टू ए पॉइंट, दिस पॉइंट इन द फर्मी सरफेस, है ना। और पर ये जो पॉइंट है ये कहां पे है, ये तो आउटसाइड द दिस पर्टिकुलर ब्रिलियंट जोन है, इसको हम बोल सकते हैं आउटसाइड फर्स्ट ब्रिलियंट जोन। तो ये जो पॉइंट है एक्चुअली ये कहां पे है, इसका इक्विवेलेंट पॉइंट यहां पे है, ए डैश यहां पे, आई होप यू कैन सी ए डैश। तो ये तरह की स्कैटरिंग में जो वेव वेक्टर है, जो कि मान लो इधर को जा रहा था, लेफ्ट राइट वर्ड्स जा रहा था, अब क्या हो जाएगा, उल्टा हो गया वो, कुछ लेफ्ट वर्ड्स जा रहा है। तो इस तरह की स्कैटरिंग मैकेनिज्म्स, मतलब उस तरह की स्कैटरिंग को हम, इस केस में तो क्या था, इलेक्ट्रॉन ऐसे जा रहा था और थोड़ा सा डिविएट हुआ था, पर जाता दिशा उसकी वही रही लगभग। बट दूसरे केस में क्या हुआ कि अच्छा वो बहुत ज्यादा डिविएट हो गया, बहुत ज्यादा डिविएट होता है। उस तरह की स्कैटरिंग कब होगी, जब आपकी उमकलब स्कैटरिंग, उस तरह की स्कैटरिंग को हम बोलते हैं उमकलब स्कैटरिंग, दिशा उल्टी तरफ को चल पड़ा। तो उमकलब स्कैटरिंग इज ऑल्सो वन मेजर काइंड ऑफ स्कैटरिंग फॉर कॉन्ट्रीब्यूटिंग टू द रेजिस्टिविटी ऑफ अ मटीरियल। तो और उमकलब स्कैटरिंग कब होती है, चलो उमकलब स्कैटरिंग के लिए क्या होना चाहिए, द टेम्परेचर डिपेंडेंट पार्ट ऑफ द इलेक्ट्रिकल रेजिस्टिविटी इज प्रोपोर्शनल टू द रेट एट विच इलेक्ट्रॉन्स कोलाइड विद द थर्मल फोनॉन्स एंड थर्मल इलेक्ट्रॉन। तो थर्मल फोनॉन बोलते हैं उसको जो एटॉमिक वाइब्रेशंस हैं जो कि टेम्परेचर की वजह से इंड्यूस होती हैं, ठीक है, थर्मल फोनॉन्स।
उसको हम बोलेंगे। नाउ इसको अगर आप देखते हो मतलब उम्कलप स्कैटरिंग को अगर आप देखते हो तो उस केस में एक जी वेक्टर इन्वॉल्व रहता है। मतलब जी वेक्टर क्यों? क्योंकि हम फर्स्ट ब्रिलियन जोन से बाहर चले गए ना, ये पहली क्लास में हमने डिस्कस किया था तो मैं इस पे नहीं आता। ये पॉइंट इसके इक्विवेलेंट है, ये कैसे पता चला हमें? क्योंकि हमने इसमें से जी वेक्टर सब्ट्रैक्ट करना होता है और हम इस पॉइंट पे वापस पहुंच जाते हैं। ठीक है, ये देखो यहाँ ड्रॉ भी किया है इसने जी वेक्टर। तो उम्कलप प्रोसेसेस में जो मोमेंटम कंजर्वेशन है दैट लुक्स लाइक दिस, के डैश इज इक्वल टू के प्लस क्यू प्लस जी, क्योंकि एच क्रॉस के डैश इज इक्वल टू एच क्रॉस के प्लस एच क्रॉस क्यू प्लस एच क्रॉस जी। ये आपका रेसिप्रोकल लैटिस वेक्टर जो है उसके कोरिस्पोंडिंग मोमेंटम है। और इसका फिजिकल मीनिंग क्या है कि भाई मोमेंटम मतलब इलेक्ट्रॉन अगर अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल करने लगा तो उसने एक फोनोन जनरेट किया होगा जो उल्टी दिशा में होगा। इलेक्ट्रॉन अगर इधर को आया तो एक फोनोन जरूर जनरेट हुआ होगा जो अपोजिट डायरेक्शन में गया होगा। दिस हैज ए मोमेंटम एच क्रॉस जी, इसका एच क्रॉस के डैश हुआ मान लो, तो एच क्रॉस जी और एक और फोनोन होगा, दो होंगे मतलब, है ना, विच विल बी एच क्रॉस क्यू भी होगा, है ना। तो थ्री फोनोन, इसमें दो फोनोन इन्वॉल्व रहेंगे मतलब। ठीक है, दैट्स व्हाट इज इंपॉर्टेंट हियर उम्कलप स्कैटरिंग में। और उम्कलप स्कैटरिंग होने के लिए कोई भी वेव वेक्टर जो फोनोन वेव वेक्टर है क्यू, किसी भी वेव वेक्टर के लिए नहीं होगी उम्कलप स्कैटरिंग। मीन्स क्यू मस्ट बी लार्ज, लार्ज इनफ सो दैट ये जो आपका रिजल्टेंट है वो सेकेंड ब्रिलियन जोन में चला जाए, नियर बाय ब्रिलियन जोन में। ठीक है, तो मीन्स देर इज अ थ्रेशोल्ड वैल्यू फॉर क्यू नॉट अबव विच ओनली उम्कलप स्कैटरिंग विल हैपन फोनोन वेव वेक्टर के लिए। और ये किससे रिलेटेड होता है? क्यू क्यू नॉट, दिस इज रिलेटेड टू टेम्परेचर, इसन इट, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ेगा तो फोनोन वेव वेक्टर बढ़ेगा ऑन एन एवरेज। इट इज रिलेटेड टू टेम्परेचर, फोनोन मतलब टेम्परेचर से, है ना, थर्मल फोनोन। तो मीन्स देर इज ए कैरेक्टरिस्टिक टेम्परेचर विच यू कॉल थीटा यू, जैसे डिवाई टेम्परेचर बोला था वैसे उम्कलप टेम्परेचर बोल सकते हैं आप उसको, जिसके ऊपर आपकी जो उम्कलप स्कैटरिंग है वो डोमिनेट करेगी या काफी सिग्निफिकेंट हो जाएगी। ठीक है, कुछ इसने किटल में दिया है आइडिया ऑर्डर ऑफ मैग्नीट्यूड फॉर द स्फेरिकल फर्मी सरफेस विद वन इलेक्ट्रॉन पर एटम इनसाइड से बीसीसी ब्रिलियन जोन, वन शोज बाय ज्योमेट्री। हम ये निकाल सकते हैं मतलब क्यू नॉट हम कैसे निकाल सकते हैं वैसे देखो। अच्छा, अब सवाल आता है, अच्छा क्यू नॉट को हम एस्टिमेट कैसे कर सकते हैं भाई? यहां देखो ये है क्यू नॉट, इससे रिलेटेड होगा क्यू नॉट आपका, है ना, ये दिस इज व्हाट इज रिलेटेड। तो मतलब फेर्मी सरफेस मेरा जितना बड़ा होगा या फेर्मी वेव वेक्टर मेरा जितना ज्यादा होगा उसके कोरिस्पोंडिंग क्यू नॉट उतना ही कम चाहिए होगा। अगर कम होगा फेर्मी वेव वेक्टर तो क्यू नॉट उतना ही ज्यादा चाहिए उम्कलप स्कैटरिंग के लिए। तो इस तरह से आप फिजिकली एस्टिमेट कर सकते हो। किटल में ये सेक्शन पढ़ना ध्यान से थोड़ा। तो क्यू नॉट फॉर एग्जाम्पल इसने बीसीसी स्ट्रक्चर के लिए बोला है, इट विल बी समथिंग लाइक 0.267 kF, 0.267 kF फेर्मी वेव वेक्टर का लगभग इतना टाइम। पर ये नंबर कहां से आया? वो आएगा कि ब्रिलियन जोन का साइज क्या है और फेर्मी वेव वेक्टर कितना है, तो बाकी की जो साइज होगा बचा हुआ उस ब्रिलियन जोन में, दैट इज रिलेटेड टू क्यू नॉट। तो वहां से आप क्या निकाल सकते हो? देयर फ्रॉम देयर यू कैन गेस थीटा यू, क्यू आ गया तो क्यू नॉट आ गया, तो क्यू नॉट से आप थीटा यू निकाल सकते हो, है ना। तो वहां से आप निकाल सकते हो इसकी वैल्यू, आई मीन जस्ट ए मिनट, कैलकुलेटेबल फ्रॉम दिस, क्योंकि क्यू नॉट यदि आपके पास आ गया तो आप इसको ऐसे निकाल सकते हो। ओके एक मिनट, रफली टेम्परेचर एस्टिमेट करना है तो यू कैन से
थीटा यू इज इक्वल टू थीटा यू इज इक्वल टू क्यू नॉट और टेम्परेचर का क्या रिलेशन रहेगा? एक सेकेंड, लेट मी गेट. इसको आप क्या कर सकते हो, आई मीन ओके, क्यू नॉट को कॉरस्पॉन्डिंग एनर्जी में चेंज कर दो. जैसे के एफ होता है ना, कॉरस्पॉन्डिंग एनर्जी क्या होती है, के बी, इससे आप ई निकाल लो, ई इज इक्वल टू एच क्रॉस स्क्वेयर के स्क्वेयर ओवर टू एम निकाल लो. इसी तरह क्यू नॉट के कॉरस्पॉन्डिंग भी आप एनर्जी निकाल सकते हो, फोनोन एनर्जी. फोनोन एनर्जी आ गई तो वहां से टेम्परेचर निकाल सकते हो, थीटा यू, है ना. आई होप आई कुड कन्वे इट टू यू. एनर्जी निकाल लो आप, उनकलब प्रोसेस के लिए कितनी चाहिए होगी, और एनर्जी कहाँ से आ जाएगी? ये तो वेव वेक्टर है, और वेव वेक्टर और एनर्जी का रिलेशन क्या होता है, एच क्रॉस स्क्वायर के स्क्वायर ओवर टू एम, सिंपल ये फॉलो करते हैं. तो वहां से एनर्जी आ जाएगी, तो थीटा यू आप निकाल सकते हो कितना होगा. और आप किसी मटीरियल की, मान लीजिए आपने रेजिस्टिविटी नापी, और उस पर्टिकुलर टेम्परेचर के ऊपर आपको कुछ एडिशनल रेजिस्टिविटी मिली, या शार्पली इंक्रीजिंग रेजिस्टिविटी मिली, तो आप ये कह सकते हो कि ये एडिशनल कॉन्ट्रीब्यूशन टू द रेजिस्टिविटी मस्ट बी कमिंग फ्रॉम उमकलब स्कैटरिंग. समझ आया आप लोगों को मैं क्या बोल रहा हूं? तो इस तरह से आप अलग अलग स्कैटरिंग मैकेनिज्म्स को गेस कर सकते हो या बता सकते हो रेजिस्टिविटी मेजरमेंट से. मेन चीज है कि भाई किसी भी मटीरियल के लिए ये जो ब्रूलियन जोन है, इट इज वेरी क्रूशियल थिंग. इसी से बहुत सारी प्रॉपर्टीज आपको समझने को मिलेगी. और ये चीजें, अब उमकलब स्कैटरिंग को आप क्वांटम मैकेनिकली ही एक्सप्लेन कर सकते हो, क्लासिकली आप नहीं बोल सकते किससे आ रही है ये, इजंट इट? इट डजंट हैव एनी क्लासिकल एनालॉग. सो दिस स्कैटरिंग इज मेनली हैविंग अ क्वांटम मैकेनिकल ओरिजिन, वी वुड से. ठीक है, सो वेल, दैट कंप्लीट्स अवर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी पार्ट. इसमें कोई सवाल है किसी का? चलो फटाफट से पूछो, अगर इफ एनीवन हैज एनी क्वेश्चन. शाबाश, अटेंडेंस लगानी शुरू कर दिया आपने, वेरी गुड. चलो क्वेश्चन पूछो, और बाकी जिन्होंने नहीं लगाई वो भी लगा दो फटाफट अटेंडेंस. और तब तक किसी का कोई सवाल है तो पूछ सकते हो, एनी क्वेश्चन. वन मोर थिंग, इट हैज कम टू नोटिस दैट सम स्टूडेंट्स आर नॉट अटेंडिंग दीज ऑनलाइन क्लासेस. तो ऑनलाइन क्लासेस आपको अटेंड करनी पड़ेंगी, और आपका ये सारा रिकॉर्ड रह रहा है. इफ यू आर फाउंड एब्सेंट रेगुलरली, देन यू मे नॉट इवन अपीयर फॉर योर एग्जाम्स. तो इसको ध्यान दें. एक बच्चे का स्पेसिफिकली नाम आया था, अंकिश. अंकिश इज देयर इन दिस क्लास, प्रेजेंट है क्या अंकिश? अंकिश भाटिया है कोई? कौन बोलेगा, हिमांशु या साहिल, इनमें से पता होगा किसी को? साहिल सर है तो क्लास में, पर पता नहीं एब्सेंट क्यों है. आ नहीं रहा है वो, पता नहीं सर. तो कन्वे कर दीजिएगा, अटेंड करना. ठीक है सर. और कोई सवाल किसी का? एनीवे फिजिक्स जो भी हमने अभी पढ़ा उससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन है तो बताओ. सर इफेक्टिव मास से है क्वेश्चन. बोलो. सर जैसे हमने बताया कि जो इफेक्टिव मास हमारा इंक्रीज होगा जैसे स्कैटरिंग मैकेनिज्म को कंसीडर करते हैं. जैसे हम इफेक्टिव मास इंक्रीज होगा, ये कब बोला मैंने ऐसे कुछ? नहीं सॉरी सर, वो जो इंटरेक्शन अगर हम कंसीडर करते हैं ना इलेक्ट्रॉन का आयन के साथ, तो ये जो इफेक्टिव मास में जो इंक्रीमेंट आएगा, जैसे हमने पीछे पढ़ा पीरियोडिक टेबल दिखाई गई थी, उसमें बहुत सारे एलिमेंट्स के लिए वो ज्यादा ही आ रहा था, लेकिन कुछ के लिए ज्यादा भी हो सकता है. हाँ ठीक है, तो वो कम कैसे हो सकता है सर? ठीक है, ज्यादा का तो पता लग रहा है कि है ज्यादा, लेकिन कम का थोड़ा सा विजुअलाइजेशन नहीं हो रहा ना सर, कि कम कैसे? कम का विजुअलाइजेशन आप क्वांटम मैकेनिकली इसको देखने की कोशिश कर सकते हो कि भाई इलेक्ट्रॉन की स्कैटरिंग कम होगी ना, तभी तो बोलोगे कि इफेक्टिव मास कम हुआ. स्कैटरिंग कम हो रही है तभी तो, मतलब इफेक्टिव मास इज जस्ट अ वे टू गेट रिड ऑफ टॉकिंग अबाउट स्कैटरिंग इन डिटेल. तो हम स्कैटरिंग के बारे में बात करने की बजाय डिटेल में हम कहते हैं कि अच्छा नहीं, इलेक्ट्रॉन ना भारी हो गया है थोड़ा, इसलिए इसको धक्का लगाना मुश्किल हो रहा है. तो कम हो रहा है अगर इफेक्टिव मास, तो इसका मतलब स्कैटरिंग कम हो रही है.
भारी हो रहा है, अगर इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो रहा है इफेक्टिव मास तो स्कैटरिंग ज्यादा हो रही है, और वो स्कैटरिंग किसकी वजह से हो सकती है, डिफरेंट काइंड्स ऑफ इंटरेक्शन की वजह से हो सकती है। ये हम इंटरेक्शंस की बात कर रहे हैं ना, इलेक्ट्रॉन लैटिस इंटरेक्शन मतलब इलेक्ट्रॉन फोनॉन इंटरेक्शन, ये भी तो एक स्कैटरिंग है, तो इंटरेक्शन की वजह से हो रही है स्कैटरिंग, और इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन इंटरेक्शन उसकी वजह से भी स्कैटरिंग हो सकती है, तो यस ऑफ कोर्स दैट इज अनदर पिक्चर। तो इफेक्ट जो इफेक्टिव मास होता है वो स्कैटरिंग के बारे में बात करने की बजाय हम मतलब डिटेल में फंसने की बजाय हम कहते हैं अच्छा नहीं नहीं ये कह देते हैं कि मास बढ़ रहा है या मास कम हो रहा है, तो उस तरह से इसको देख सकते हैं, दैट्स ओके। इज दिस क्लियर? यस सर। और फ्री इलेक्ट्रॉन से भी कम हो जाता है ना, तो वो भी इंटरेस्टिंग चीज है। इलेक्ट्रॉन उसमें वो आसानी से ट्रेवल कर सकता है। फॉर एग्जाम्पल यू वुड हैव सीन द कॉन्सेप्ट ऑफ ग्राफीन। ग्राफीन में क्या होता है, लीनियर डिस्पर्शन होते हैं, तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन होते हैं दे आर कॉल्ड डिराक फर्मियंस, डिराक पॉइंट होता है उसमें। तो उसमें क्या होता है कि भाई इलेक्ट्रॉनिक स्टेट्स कुछ इस तरह से हैं कि इलेक्ट्रॉन का जो इफेक्टिव मास है वो जीरो जीरो आता है थ्योरेटिकली, मींस एज इफ इलेक्ट्रॉन इज वेरी वेरी लाइट, है ना, मासलेस बोल सकते हो, तो उसको ट्रेवल कराना तो बड़ा आसान होता है। कोई चीज मासलेस है उसको धक्का जरा सा भी दोगे तो फास्ट ट्रेवल करेगा, तो बहुत हाई कंडक्टिविटीज आती हैं उस केस में, थर्मल कंडक्टिविटी, इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, जस्ट बिकॉज ऑफ दैट वेरी लेस इफेक्टिव मास। तो ये क्वांटम मैकेनिकल फंडा है, बस इसको क्लासिकल पिक्चर से नहीं जोड़ सकते आपकी, नहीं इलेक्ट्रॉन अच्छा मूव कर रहा है जब वो फ्री इलेक्ट्रॉन है तो उससे हल्का कैसे हो सकता है, इट्स नॉट लॉस ऑफ मास, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, इट इज एक्चुअली वे टू टॉक अबाउट स्कैटरिंग मैकेनिज्म। तो मतलब कम स्कैटरिंग हो जा रही है उसकी, बस फ्री से भी कम है, अब फ्री से भी कम है मतलब उसको एक ऐसा चैलेंज, अब आप एक उसमें बैठ मतलब आप मान लीजिए अपने एक जिसको छोड़ना है मीटिंग, दे कैन लीव इफ यू फाइंड इट यूजफुल, यू कैन होल्ड ऑन। तो बेसिकली आप किस तरह से देख सकते हो कि आप किसी रोड पे एक जगह से दूसरी जगह आपको जाना है, आप पैदल जा सकते, एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हो, है ना, तो दैट्स लाइक अ फ्री इलेक्ट्रॉन, ठीक है, यू आर ट्रेवलिंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर, आप में जितनी क्षमता है आप जिस भी हिसाब से वो ट्रेवल करोगे। अब भारी आप कैसे बोल सकते हो कि अच्छा मान लीजिए मुझे जाना है एक ऐसी जगह से जहां पे बहुत सारे हर्डल्स हैं, हर्डल रेस है मान लीजिए एक, तो हर्डल्स हैं तो आप धीरे जा पाओगे एक जगह से दूसरी जगह। अब उसको देखने का तरीका ये हो सकता है कि मैं ये बोलूं कि नहीं नहीं भाई संदीप जो है ना बहुत मोटा है, फैटी है, हर्डल्स को हटा देते हैं, मुझे हर्डल्स नहीं देखने हैं। मैं ये कहता हूँ नहीं नहीं संदीप एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक कम धीरे इसलिए जा पाया क्योंकि वो उसका मास ज्यादा है। That's another way of looking at it. We are not talking about hurdle. We are trying to avoid talking about hurdles. That's the same thing. मतलब हम scattering mechanisms के बारे में बात करना नहीं चाह रहे, ठीक है, और उसी चीज को हम incorporate कर देने effective mass में। अब दूसरी चीज हो सकती है, अच्छा आप बोलते हो कि नहीं hurdles नहीं है सर, ठीक है, पर संदीप एक जगह से दूसरी जगह फास्ट पहुंच गया, जल्दी पहुंच गया, इसका क्या मतलब है? सो इट मे बी भाई संदीप को कोई बाइक मिल गया, कोई लिफ्ट मिल गया, इजन इट, तो फ्री इलेक्ट्रॉन मास से तो ज्यादा ही हुआ ना, कम हुआ ना। इसी तरह की लिफ्ट या इसी तरह का एक व्हाट यू कैन कॉल असिस्टेंस मिल जाता है कई बार इलेक्ट्रॉन को कुछ मटेरियल्स में ट्रेवल करने के लिए एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक, और उसी असिस्टेंस की वजह से हम उसका लेस इफेक्टिव मास या कई बार मासलेस फर्मियंस भी उनको बोल सकते हैं। जस्ट एक विजुअलाइज करने का तरीका है, बाकी क्वांटम मैकेनिकली अंदर क्या हो रहा है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स चीज होती है विजुलाइज करना, बट हाँ इसको क्लासिकली ऐसे कुछ देख सकते हो। थैंक यू सर। वेल देन दैट्स ऑल, और कोई सवाल है किसी का? वेल इफ देयर इज नो क्वेश्चन दैट्स ऑल फॉर टुडे, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।